कांति जी, आज हम आपके लिए शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। कांति जी, कामयाबो हाथों की लकीर में नहीं है, कामयाबी हाथों की लकीर में नहीं है, माथे के पसीने में है, माथे के पसीने में है। वो मजा आम जिंदगी में कहा, वो मजा आम जिंदगी में कहा, जो बिंदास जीने में है, जो बिंदास जीने में है। कांति जी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। कांति जी।